ये देखो प्यारे बच्चों, डेयरी मिल्क चॉकलेट जिसमें मिठास और दूध का स्वाद होता है। ये देखो प्यारे बच्चों, 5 स्टार चॉकलेट जिसमें कैरेमल की मजेदार लेयर होती है। ये देखो प्यारे बच्चों, पॉक चॉकलेट जिसमें कुरकुरी वेफर और चॉकलेट की परत होती है। ये देखो प्यारे बच्चों, मंच चॉकलेट जिसमें क्रंची बाइट का मजा होता है। ये देखो प्यारे बच्चों, स्निकर्स चॉकलेट जिसमें मूंगफली और कैरेमल भरा होता है। This is a Snickers chocolate. ये देखो प्यारे बच्चों, मिल्की बार चॉकलेट जो सफेद और बहुत मीठी होती है। वाह, ये है मेरी पसंदीदा मिल्की बार चॉकलेट। कितनी स्वादिष्ट है। ये देखो प्यारे बच्चों, जेम्स चॉकलेट जो रंग बिरंगी और छोटी छोटी होती है। ये जेम्स चॉकलेट है। ये देखो प्यारे बच्चों, बाउंटी चॉकलेट जिसमें नारियल की मिठास होती है। This is a bounty chocolate. ये देखो प्यारे बच्चों, टॉब्लरोन चॉकलेट जो त्रिकोण आकार की होती है। This is the Toblerone chocolate. ये देखो प्यारे बच्चों, सिल्क चॉकलेट जो बहुत नरम और स्वादिष्ट होती है। ये देखो प्यारे बच्चों, फेरेरो रोशर चॉकलेट जो गोल और कुरकुरी होती है। ये है Ferrero Rocher in hand chocolate. ये देखो प्यारे बच्चों, लॉलीपॉप जिसमें मीठा मीठा स्वाद होता है। ये देखो प्यारे बच्चों, कैंडी जिसमें खट्टा मीठा स्वाद होता है। ये देखो प्यारे बच्चों, एक्लेयर्स टॉफी जिसमें चॉकलेट भरी होती है। ये देखो प्यारे बच्चों, किस्मी टॉफी जिसमें इलायची की खुशबू होती है। ये देखो प्यारे बच्चों, मैंगो बाइट टॉफी जिसमें आम का स्वाद होता है। ये देखो प्यारे बच्चों, मेलोडी टॉफी जिसमें चॉकलेट और कैरेमल होता है। ये देखो प्यारे बच्चों, एल्पेनलीबे टॉफी जो बहुत मुलायम होती है। ये देखो प्यारे बच्चों, चोको पाई जिसमें केक और चॉकलेट की परत होती है। ये देखो प्यारे बच्चों, डार्क चॉकलेट जिसमें हल्की कड़वाहट और ज्यादा कोको होता है।